हेलो दोस्तों, मैं संजय कुमार गुप्ता। इस वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए, इसमें जो आप ये दो लाल वायर देख रहे हैं, ये रनिंग कॉइल का वायर है, और ये जो दो हरा वायर देख रहे हैं, ये स्टार्टिंग कॉइल का वायर है। तो ये लाल वाला वायर हमेशा रनिंग कॉइल का ही वायर होता है, लेकिन हरा वाला वायर के जगह पे आपको काला या ब्लू कलर का वायर हो सकता है। अब देखिए, इन दोनों लाल वायर में से कोई एक वायर और इन दोनों हरा वायर में से कोई एक वायर को लेकर क्या करना है, इन दोनों में से एक एक वायर को लेकर आपस में जोड़ देना है, यानी कि ट्विस्ट कर देना है। देखिए, इस प्रकार से जब इन दोनों वायर को ट्विस्ट कर देते हैं, यानी कि आपस में जोड़ देते हैं, तो ये वायर कॉमन वायर कहलाता है। अब कैपेसिटर का एक वायर स्टार्टिंग कॉइल के इस वायर से जोड़ देते हैं। अब कैपेसिटर के दूसरे वायर को रनिंग कॉइल के इस वायर से जोड़ देते हैं। अब क्या करना है कि इस कॉमन वायर को लेकर आपको कनेक्टर के ऊपर वाले पिन से, यानी ये ऊपर वाले पिन से या फिर ये नीचे वाले पिन से, इन दोनों पिन में से किसी एक पिन में आपको ये कॉमन वायर को जोड़ना है। तो मैं ऊपर वाले पिन में इसे जोड़ रहा हूं। अब देखिए, रनिंग कॉइल का वायर और कैपेसिटर का वायर जो आपस में जुड़ा हुआ है, इसे कनेक्टर के नीचे वाले पिन से जोड़ देना है। अब इस स्टार्टिंग कॉइल का वायर और ये कैपेसिटर का वायर जो आपस में जुड़ा हुआ है, उसे कनेक्टर के बीच वाले पिन से जोड़ना है। देखिए, इस प्रकार से सभी वायर को कनेक्टर से जोड़ दिया गया है। देखिए, ऊपर वाले पिन पे सप्लाई लाइन दिया जाता है और नीचे वाले पिन पर सप्लाई लाइन दिया जाता है। देखिए, ऊपर वाले पिन पे, और बीच वाले पिन पे तो सप्लाई लाइन दिया ही नहीं जाता है। अब देखिए, मैं सप्लाई लाइन के लिए इस कनेक्टर में वायर जोड़ रहा हूं। तो इस जगह पर जो पिन है कनेक्टर का, इस पिन पे सप्लाई लाइन का एक वायर जोड़ना है और दूसरा वायर नीचे वाले इस पिन पे इस वायर को जोड़ना है। बीच वाले पिन पे कोई सप्लाई लाइन का वायर नहीं जोड़ना है। अब देखिए, यहाँ से होते हुए सप्लाई लाइन यहाँ आया है और यहाँ से होते हुए सप्लाई लाइन देखिए यहाँ आया हुआ है। अब मैं इसमें लाइन देकर आपको दिखाता हूं कि ये किस प्रकार से घूमता है। देखिए, ये तो उल्टा घूमने लगा है। देखिए, ये उल्टा घूम रहा है। अगर इस तरह से पंखा उल्टा घूमने लगता है तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि ये जो कनेक्टर का बीच वाले पिन पे स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, उसे निकाल लेते हैं इस प्रकार से, और नीचे वाले पिन पे जो रनिंग कॉइल का वायर है उसे भी इस प्रकार से निकाल लेते हैं। और इसे क्या करते हैं, रनिंग कॉइल के वायर को बीच वाले पिन से जोड़ देते हैं
स्टार्टिंग कॉइल के वायर को कनेक्टर के नीचे वाले पिन से जोड़ देते हैं। अब देखिए स्टार्टिंग कॉइल का वायर देखिए नीचे वाले पिन से जुड़ गया है और सप्लाई लाइन देखिए यहाँ से इस कॉमन वायर में चला जाता है और यहाँ से ये स्टार्टिंग कॉइल के वायर में चला जाता है सप्लाई लाइन। और देखिए रनिंग कॉइल के वायर में कोई सप्लाई लाइन नहीं दिया गया है। अब मैं इसमें लाइन देखकर दिखाता हूँ कि ये किस प्रकार से घूमता है। देखिए ये सीधा घूम रहा है, यानी कि सही घूम रहा है। सीधा तो घूम रहा है लेकिन ये कनेक्शन रॉन्ग कनेक्शन है, गलत कनेक्शन है। इस प्रकार से कनेक्शन नहीं करना है। देखिए यहाँ से सप्लाई लाइन कॉमन वायर में आ रहा है और यहाँ से सप्लाई लाइन स्टार्टिंग कॉइल के वायर में आ रहा है। तो स्टार्टिंग कॉइल के वायर में सप्लाई लाइन नहीं देना है। जब भी सप्लाई लाइन देना है तो रनिंग कॉइल के वायर में ही देना है, यानी कि इस रनिंग कॉइल के वायर में ही सप्लाई लाइन देना है और इस कॉमन वायर में ही सप्लाई लाइन देना है, यानी कि इन दोनों वायर में ही सप्लाई लाइन देना है। अगर स्टार्टिंग कॉइल के इस वायर में सप्लाई लाइन देते हैं और इस कॉमन वायर में सप्लाई लाइन देते हैं, यानी इन दोनों में सप्लाई लाइन देते हैं, तो क्या होता है, पंखे का स्पीड सही नहीं मिलेगा और पंखे का लाइफ भी कम हो जाता है। तो हमें क्या करना है, सप्लाई लाइन इस रनिंग कॉइल में ही देना है और इस कॉमन वायर में ही सप्लाई लाइन देना है। तो इसे किस प्रकार देंगे वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ से सप्लाई लाइन यहाँ देना है और यहाँ से सप्लाई लाइन यहाँ पर देना है। अब आप कहेंगे कि ये कनेक्शन तो आपने पहले भी किया था, तो पंखा उल्टा घूम रहा था। तो मैं आपको यही दिखाना चाहता हूँ कि अगर इस तरह का कनेक्शन आपका उल्टा हो जाए तो इसे किस प्रकार सीधा किया जाता है। तो मैं इसे पहले उल्टा कनेक्शन करके आपको दिखा देता हूँ। जिस प्रकार ये उल्टा कनेक्शन था उसी प्रकार से मैं इसे कनेक्शन कर देता हूँ। देखिए इसे इस जगह ही लगा देता हूँ। मैंने पहले जो कनेक्शन किया था उसे इसी प्रकार से किया था, तो पंखा उल्टा घूम रहा था। तो इसे किस प्रकार सीधा करना है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं इसे चलाकर दिखा देता हूँ। देखिए ये फिर से उल्टा घूम रहा है, तो इसे कैसे ठीक करना है वो मैं अब आपको बताता हूँ। अब क्या करना है, इस नीचे वाले पिन पे जो रनिंग वायर लगा हुआ है उसे खोल लेते हैं और ये कॉमन वायर खोल लेते हैं। जो ये सप्लाई लाइन यहाँ से यहाँ आया हुआ है, इसमें इसके इस वायर को खोल लेते हैं, यानी कि रनिंग वायर को खोल लेते हैं और कॉमन वायर खोल लेते हैं। अब क्या करना है, ये जो रनिंग वायर है और ये रनिंग वायर है, ये दोनों लाल वाला रनिंग वायर है, इसे अदला बदली कर देना है। यानी कि इस लाल वाले वायर को देखिए इसमें जोड़ देंगे और ये वाला लाल वायर को इसमें जोड़ देंगे। देखिए इस प्रकार से, यानी कि अदला बदली कर देना है दोनों लाल वाले वायर को, यानी कि रनिंग कॉइल का जो दोनों वायर है उसे अदला बदली कर देना है, यानी कि बदल देना है, तो ये सीधा हो जाएगा। देखिए मैंने रनिंग कॉइल के दोनों वायर को एक दूसरे से बदल दिया है। अब ये कनेक्शन बिल्कुल ओके हो गया है। अब देखिए इन वायर को इस तरह से कनेक्ट कर देते हैं, तो ये कनेक्शन राइट कनेक्शन कहलाता है, यानी कि सही कनेक्शन कहलाता है। इसी तरह कनेक्शन किया जाता है। अब मैं इस पंखे को घुमा कर दिखाता हूँ। देखिए ये बिल्कुल सही घूम रहा है। तो अगर आपके पंखे में भी इस तरह का कभी प्रॉब्लम आ जाए, आप अगर उल्टा कनेक्शन कर देते हैं, तो इसे इस प्रकार से ही ठीक करना है।